हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम चाय बना रहे हैं। तो चाय के नुकसान तो सभी लोग बताते हैं लेकिन फ़ायदे नहीं बताते हैं। तो चलिए आज मैं आपको फ़ायदे बता रही हूँ। तो उसके लिए हम चाय बनाते जाएंगे और बातें करते जाएंगे। तो सबसे पहले मैंने गैस को कर लिया है ऑन और ये रखा पतीला। इसमें 1 गिलास 2 कप चाय बनाने हैं तो 1 कप पानी का डाल दूँगी। गैस को रखना है लो फ्लेम और उसके बाद में डालेंगे हम इसमें जितनी चाय की पत्ती की तेज पीनी है या लाइट पीनी है वो आप पे डिपेंड करता है। तो उसके हिसाब से आप चाय की पत्ती डाल दें। तो मैं इसमें 1.5 चम्मच चाय की डाल रही हूँ। ये टेस्टी भी बहुत बनेगी और हेल्दी भी बहुत बनेगी। हमारे बेनिफिट भी बहुत हैं इसके। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें अदरक लेनी है और अदरक हमें लेनी है आधी चम्मच ग्रेट की हुई। तो मैं ग्रेट करने की बजाय मैं इसे कूट के डाल दूँगी। तो मैं आपको दिखा देती हूँ मैं कितनी अदरक डालूँगी। 2 चाय के लिए ये इतना सा टुकड़ा अदरक का, देखिए, है ना। तो अब हम इसे कूट के और चाय में डाल देंगे। और इस अदरक के साथ हम डालेंगे, ये वाली चम्मच डालनी है हमें 1/4 दालचीनी की। ये देखिए दालचीनी की। तो ये मैं पिसी हुई है मेरे पास, वो डालूँगी। तो सबसे पहले मैं अदरक को एक बार कूट के डाल देती हूँ, उसके बाद में आगे करते हैं हम बात। वैसे तो चाय के बारे में बहुत सी बातें आपने सुनी होंगी, लेकिन आज चाय बनाते हुए पीते हुए मैं इनके बेनिफिट के बारे में बता रही हूँ। ये 3 मसाले ऐसे हैं जिनको हमें चाय में डालने से इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और ये बेनिफिशियल भी बहुत हो जाती है। ये देखिए, ये मैंने दालचीनी डाल दी है और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें 2 छोटी इलायची कूट के। ये हमारा तीसरा इंग्रेडिएंट है। ये इससे इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी और बेनिफिट भी बहुत है। क्या होता है कि कुछ लोग चाय बहुत ज़्यादा पीते हैं तो उनके लिए तो ये नुकसानदायक है, लेकिन जो लोग दिन में 3 से 4 कप चाय पीते हैं उनके लिए ये नुकसानदायक नहीं होती है। और अगर होती भी है तो उसमें अगर हमने अदरक, दालचीनी और इलायची डाल दी तो उसके बहुत अच्छे बेनिफिट्स मिलते हैं हमें। वैसे सब ये कहते हैं ना कि चाय के नुकसान है, लेकिन चाय से चाय ही क्या है, ऐसे बहुत से सामान है। अगर हम दूध ज़्यादा पियेंगे तो वो भी हमारे शरीर के लिए नुकसान करेगा। हम मीठा खाएंगे वो भी नुकसान करेगा। एक लिमिट से ज़्यादा खाने से हर चीज़ नुकसान ही करती है। जो हमने अदरक डाली है इसमें, वो उसका क्या काम है कि हमारे शरीर से सूजन कम करती है, जोड़ों के दर्द को कम करती है, दर्द को कम करती है और आपके वज़न को भी कम करती है और आपके डाइजेशन सिस्टम को भी ये ठीक रखती है। और इसी के साथ ये डाल दिया हमने 1 कप इसमें दूध। और इसके फ़ायदे तो और भी बहुत सारे हैं, लेकिन अभी इतने ही। इसके बाद में हमने डाली है दालचीनी 1/4 कप। तो ये एक बहुत ही कमाल की जड़ी बूटी है। वैसे तो इसे हम ज़्यादातर सब्जी और मसालों में काम में लेते हैं, लेकिन इसे चाय में डालेंगे तो ये चाय का फ्लेवर भी अच्छा होगा
और एक हल्की सी मिठास, विदाउट शुगर अगर पीते हो तो हल्की सी मिठास भी आ जाएगी आपकी चाय में। इसका काम क्या है, ब्लड शुगर कम करती है और शुगर लेवल को भी घटाती है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे इलायची। और हाँ, इसका एक बेनिफिट और मुझे याद आया है, ये है कि अगर आपके शरीर में कोई इन्फेक्शन हो जाए तो ये उससे लड़ने का काम भी करती है। दालचीनी का जो काम में ले दालचीनी को, बस जैसे हमारी इंडिया में भी होती है, हर देश से होती है, लेकिन अगर दालचीनी आपको चाय में या आपके शरीर के लिए काम में लेनी है तो ये है श्रीलंकन दालचीनी नाम से एक पाउडर का वो आता है डब्बा, वो काम में ले, जिससे क्या है कि ये सबसे बेस्ट होती है वहाँ की। और इन सब के साथ हमने जो तीसरा इंग्रेडिएंट डाला वो है इलायची। इलायची दो तरह की होती है, एक होती है हरी इलायची जो छोटी आती है, और दूसरी होती है बड़ी इलायची जो सब्जी और मसालों के अंदर बहुत ज़्यादा खुशबू और फ्लेवर के लिए काम में ली जाती है। इलायची के भी वैसे तो बहुत सारे फायदे हैं। छोटी इलायची आपकी बॉडी को ताकत देती है, नसों को खोलती है, और इलायची डालने से हमारी चाय में खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। ये सब मैंने इनके फ़ायदे बता दिए हैं। और ये देखिए हमारी तब तक बन के चाय भी अच्छे से बॉइल्ड हो रही है। फुल फ्लेम पे इसे नहीं पकाना है, लो फ्लेम पे ही इसे पकाना है। दूसरी बात, और आपको मैंने इनका कितनी मात्रा में उपयोग करना है वो आपको बता दिया है कि अगर 1 कप चाय बनानी है तो उसके लिए आधा टीस्पून अदरक घिसी हुई, 1/4 टेबल स्पून दालचीनी पाउडर और 1 इलायची 1 कप के लिए। अगर 2 बनाने तो इन्हें डबल कर दे। अब अगर आप चाय को धीमी आंच पर खूब अच्छी तरह से पकाते हैं तो चाय भी बहुत ही अच्छी बनती है और टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है। और ये लीजिए हमारी चाय भी बनके तैयार हो गई है। तो मैं तो विदाउट शुगर भी पी सकती हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड विदाउट शुगर नहीं पीते हैं, उनके लिए मुझे शुगर डालनी पड़ेगी। तो चलिए, और वैसे मैं शुगर फ्री भी रखती हूँ, अगर अब मुझे शुगर वाली पीनी है तो चलिए आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ। मेरे हस्बैंड को क्या है कि शुगर फ्री वाली टेबलेट्स पसंद नहीं आती है, उन्हें अच्छे नहीं लगता इसका फ्लेवर, तो वो नहीं लेते हैं और मैं इनको डाल के ले लेती हूँ, क्योंकि एकदम से ये बिना शुगर की अच्छी नहीं लगती है। तो चलिए हम 1 कप पहले इसमें छान के निकाल लेंगे और बचे हुए कप में हम चीनी डाल के उनके लिए तैयार करेंगे। तो ये देखिए मैंने बाकी हुई बची हुई चाय में 1 चम्मच चीनी, और इसे भी हम मिक्स करके और दूसरे कप में छान लेंगे। और ये देखिए जब तक हमारी चाय बनके तैयार हो गई, मैंने आपको इसके बेनिफिट्स भी बता दिए हैं। तो आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। और ये देखिए मेरे 2 कप चाय के बनके रेडी हो गए।